ଗୁଡ଼ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ପିଲାମାନେ, ମୁଁ ଛଟ୍ରାଇ ସାର୍ ତୁମମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ ସେଟ୍ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିଥିଲେ, ଯାହାକି ଥିଲା ଆମର କ'ଣ ସେଟ୍ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ସେଟ୍ର ଲିଖନ ପ୍ରଣାଳୀ, ଶୂନ୍ୟ ସେଟ୍ ଓ ଉପସେଟ୍ ବିଷୟରେ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ। ଆଜି ପିଲାମାନେ ଆମେ ପଢ଼ିବା ସେଟ୍ର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକ୍ରିୟା। ତ ସେଟ୍ର ଯେଉଁ ପ୍ରକ୍ରିୟା ରହିଛି ସେଇ ପ୍ରକ୍ରିୟା ବିଷୟରେ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ପ୍ରଥମେ ଜାଣିବା ସେଟ୍ର ପ୍ରକ୍ରିୟା। ସେଟ୍ ପ୍ରକ୍ରିୟା, ଗୋଟେ ଅଛି ଆମର କ'ଣ ପିଲେ ନା ସଂଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା। ସଂଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା ତାକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ, ୟୁନିଅନ୍ ହେଲା। ଏହାକୁ ସଙ୍କେତ ଦ୍ୱାରା ଚିହ୍ନିତ କରାଯାଏ, ଠିକ ଅଛି। ୟୁନିଅନ ୟୁ ପରୀକ୍ଷା ତା ଚିହ୍ନ। ତାପରେ ଆସିଲା ଆମର କ'ଣ ପିଲେ ଛେଦ, ଛେଦ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଏହାକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ, ଇଣ୍ଟର ସେକ୍ସନ। ଏହାକୁ ଚିହ୍ନ ଦ୍ୱାରା ସୂଚିତ କରିବା, ଏହାର ଠିକ ବିପରୀତ ମାନେ ତଳ ମୁହାଁ, ଠିକ ଅଛି। ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ କ'ଣ ଆସିଲେ ଅନ୍ତର ପ୍ରକ୍ରିୟା, ଅନ୍ତର ପ୍ରକ୍ରିୟା ଏହାକୁ କୁହାଯାଏ ଡିଫରେନ୍ସ। ଏହାକୁ ଚିହ୍ନ ଦ୍ୱାରା ସୂଚିତ କରିବା ପିଲେ ଫେଡ଼ାଣ, ଠିକ ଅଛି, ଅନ୍ତର ମାନେ ଫେଡ଼ାଣ। ହ୍ୟାଲୋ, ଆମେ ପ୍ରଥମେ ସଂଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା ବିଷୟରେ ଆଲୋଚନା କରିବା, ଠିକ ଅଛି। ମନେକର ଏ ଓ ବି ଦୁଇଟି ସେଟ୍, ତ ଏ ଓ ବି ସେଟ୍ରେ ଥିବା, ସେଟ୍ରେ ଥିବା ସମସ୍ତ ଉପାଦାନମାନଙ୍କୁ ନେଇ ଗଠିତ ସେଟ୍କୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ, ଏ ଓ ବିର ସଂଯୋଗ ସେଟ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ସଂଯୋଗ ସେଟ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ସଂଯୋଗ ସେଟ୍କୁ କିପରି ଆମେ ଲେଖିବା, ନା ଏ ବି ଚିହ୍ନ ଦ୍ୱାରା ବା ସଙ୍କେତ ଦ୍ୱାରା ଲେଖାଯାଏ, ଠିକ ଅଛି। ତାହେଲେ ଏହାକୁ ଯଦି ଆମେ ସୂତ୍ର ପଦ୍ଧତିରେ ଲେଖିବା କିପରି ଲେଖିବା, ଏ ଇନ୍ ବି ଉପାଦାନ ମାନଙ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ କରିଦେବା, ଏକ୍ସ ଏକ୍ସ ଯେପରିକି ଏକ୍ସ ବିଲଙ୍ଗସ୍ ଟୁ ଏ ବା ଏକ୍ସ ବିଲଙ୍ଗସ୍ ଟୁ ବି, ଏହାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏଇ ଉପାଦାନ ଏ ର ହୋଇଥିବ, ଏ ସେଟ୍ ରହିଥିବ ବା ବି ସେଟ୍ର ହୋଇଥିବ। ଏଇ ଉପାଦାନ ମାନଙ୍କୁ ନେଇ ଆମେ ଯେଉଁ ସେଟ୍ ଗଠନ କରିବା ତାକୁ ଏ ୟୁନିଅନ୍ ବି ର ସଂଯୋଗ ସେଟ୍ ବୋଲି କହିବା। ଉଦାହରଣ, ଏ ସେଟ୍ର ଉପାଦାନ ମାନେ କୁହାଯାଉ ଏ ପି ସି ଡି, ବି ସେଟ୍ର ଉପାଦାନ ହେଇଗଲା ପିଲାମାନେ ସି ଡି ଇ ଏଫ, ତାହେଲେ ଏ ୟୁନିଅନ୍ ବି କିପରି ଲେଖିବା, ନା ଏ ସେଟ୍ର ଉପାଦାନ ପ୍ରଥମେ ଲେଖିଦେବା ଏ ବି ସି ଡି, ତାପରେ କେଉଁ ଚିହ୍ନ ଅଛି ୟୁନିଅନ୍, ତାପରେ ବି ସେଟ୍ର ଉପାଦାନ କହିବା ସି ଡି ଇ ଏଫ, ତାହେଲେ ଓ କ'ଣ ଏବେ ସବୁ ଉପାଦାନମାନଙ୍କୁ ଉଠାଇଦେଲେ ଏ ଓ ବି ସେଟ୍ର କ'ଣ ସଂଯୋଗ ସେଟ୍ ତିଆରି ହୋଇଯିବ। ତାହେଲେ ଲେଖିବା, ଲେ ଦେଖ ଏ, ତାପରେ କ'ଣ ବି, ତାପରେ ସି, ତାପରେ ଡି ସି ପୁଣି ଅଛି, ତ ଆମେ ଦ୍ୱିତୀୟ ବାର ଲେଖିପାରିବୁ, କେବଳ ଥରେ ମାତ୍ର ଲେଖିବୁ, ଠିକ ଅଛି। ସି ଡି ତାପରେ କ'ଣ ହେବ ଇ ଏଫ ହେଇଗଲା, ତାହେଲେ ଏ ୟୁନିଅନ୍ ବି ସେଟ୍ର ଉପାଦାନ ମାନଙ୍କୁ କେମିତି ପାଇବା, ନା ଏରେ ଥିବ ଉପାଦାନ
बी उपादान मान को लेकर आम गठित करवा गोटे सेट आगुड़ कि केवल थे मात्र लिखा उपादान मान केवल थे मात्र लिखा ठीक अच्छे एवं चल पे आम जानवा छेद छेद कहलाने इंटरसेक्शन छेद इंटरसेक्शन ठीक अच्छे एवं देख पे ए ओ बी सेट रे थिबा केति बुझबा छेद केति ए ओ बी सेट रे थिबा उपादान मानको मध्यरु उपादान मानको मध्यरु जेऊ उपादान गुड़िक उभय ए ओ बी सेट रो होई थिबे सही उपादान मानों को नहीं गठित सेट को ए इंटरसेक्शन बी बा ए ओ बी सेट रो कौन छेद कहबा तेल कौन कहला ना ए ओ बी सेट रे उपादान मानक मध्य जो उपादान गुड़िक ए ओ बी सेट रे से उपादान मानक नहीं गठित सेट को ए ओ बी सेट रेद कहवा ए इंटरसेक्शन बी संकेत द्वारा सूचित करा जाए ठीक अच्छे पे एवं देख यहाँ जब आम सूत्र पद्धति में लिखा कौन लिख ना उपादान को आम एक्स करदे एक्स जेपरिकी एक्स बिलंग्स टू ए कौन लिखा एवं से कौन थी छंदे एवं एक्स बिलंग्स टू बी ए भाव यार अर्थ हूँ एक्स उपादान टी ए सेट रही बी सेट रही तार अर्थ हूँ पाने एक्स एक साधारण उपादान मान ए सेट रे भी थो बी सेट्रे भी थी ताहले आम कौन कह ए इंटरसेक्शन बी बा ए और बी सेट रो छेद बोली कह जाए एग्जांपल ने ठीक भाव बुझीपर ए उपादान मन कर बी उपादान मन कर सी डी ई एफ होगा एवं कौन करवा ए इंटरसेक्शन बी बाहर करवा ए और बी सेट छेद सेट उपादान मान को आम बाहर करवा प्रथम आम लिखीद ए सेट उपादान ए बी सी डी तापर कौन इंटरसेक्शन चिन्ह दबापर बी सेट उपादान मान को लिखीद सी डी ई एफ एवं देख कि से कौन कही ना ए ओ बी सेट उपादान मानक मध्य जो उपादान गुड़िक वाय ए ओ बी सेट रे से मानकर आम गठित सेट को कौन कहवा ए ओ बी सेट रेद बोली कहींपर ताल उभये किए अच्छा कौ कौ उपादान अच्छा पिले ए उपादान टी ए सेट्रे अच्छी कि सेट्रे ना नहीं पार्बे
बी उपादान टी ए सेट रे अच्छी किंतु बी सेट रे नहीं ताको नहीं पर बन सी उपादान टी देखो ए सेट रे भी अच्छी बी सेट रे अच्छी ताहले कॉमन एलिमेंट और साधारण उपादान ठीक सही पर डी उपादान टी मध्य अच्छी ताहले बाहरी बना रहे कौन ना ए इंटरसेक्शन बी रो छेदो सेट कहते ना सी और डी क्लियर हो चलो पहले तापरे बे हम आरंभ करवा कौन ना अंतर प्रक्रिया चले चलो पहले हमें वर्तमान जानिबा कौन ना अंतर प्रक्रिया थर्ड में आप कौन आसला पहले ना अंतर प्रक्रिया तो टकी डिफरेंस तक माइनस चिन्ह द्वारा सूचित कर जाए तो मन करो ए और बी दोईटी सेट तो ए सेट रो यदि ए और बी जो दुटी सेट होती ताले ए सेट रो जे उपादान गुड़िक जेम उपादान गुड़िक बीस सेट रो उपादान होइन थिबे कौन बुझल पे ए सेट रो जेम उपादान गुड़िक बी सेट रो उपादान होइन थिबे सही उपादान मानों को नहीं गठित सेट को ए को बी सेट रो अंतर कहा जाए बुझेगा कि ए ओ बी सेट रो अंतर है ए माइनस बी संकेत द्वारा सूचित करा जाए हेगला कि ताले आप बोलते हैं सूत्र पद्धति रे लिखिबा सूत्र पद्धति लिखा कि लिखा ए माइनस बी तो उपादान मान को कौन धरिया पे एक्स क्षेत्र एक्स जेपरी कि एक्स बिलंगस टू एवं ये उपादान कौन है ना ना बी सेट रही नेणुक एक्स डज नॉट बिलंगस टू बी क्लियर एवं देख कि एग्जांपल लिखा यार अर्थ कौन हाँ एग्जाम्पल नापूर्व यार अर्थ कही पाने ना एक्स उपादान टी ए सेट रही किंतु बी सेट रही ठीक अच्छे तेल किसी एग्जाम्पल ना पे ए सेट रान देख व्री फोर बी सेट रान पे थ्री फोर फाइव सिक्स ताले ये दुटा सेट रण बाहर करें ना अंतर बाहर कर अंतर सेट रान मान कि लिखा तो ए माइनस बी इक्वल टू आम कौन करवा ए सेट रान वन टू थ्री फोर माइनस बी सेट रान मान लिखा थ्री फोर फाइव सिक्स एवं देख पे मुझे कथा कहूँ पे यही सेट पूर्व आम कौन अच्छी माइनस चिन्ह अच्छी तो यही से आम जो माइनस चिन्ह अच्छी ये आम सूचे कौ उपादान मान चली पे तो थ्री उपादान चल मन कर सेट थ्री उपादान चल फोर
4 उपादान के चल जीवो तापरे 5 उपादान के चल जीवो तापरे 6 उपादान के चल जीवो ठीक अछि तले हमें भी लिखिबा 1 कहू छी कि चल जीवो बोली ना 1 रहियोला तापरे 2 देखो पिले 2 भी रहबो 2 रहला तापरे 3 हम चल 4 चल तबे सब सब लगा पिलानी तले कते हला 1 ठीक है लाइक नहीं ए सेट रो जो उपादान मिलो बी सेट रे नथि बे सही उपादान मान को गुणत सेट को ए और बी रो अंतर को आ जाए ठीक है छि तब 1 2 बी सेट रे नहीं क्लियर है गला रे हो हरि पाए ठीक हो जय जगन्नाथ।